क्या हाल है? ठीक हो? हेलो, क्या हाल है? आपका नाम? यार भी कहाँ से आए हो? तो ये कितने मुंदरे लिए हैं माशाल्लाह? तो कोई टेंशन तो नहीं आने की? मुंदरे दिखाओ यार उधर सामने। ये है माशाल्लाह 4 मुंदरे लिए हैं शिकार भाई ने और बिल्कुल ओरिजिनल चीज़ें हैं। तो ये मुनासिब मिले हैं या महंगे मिले हैं? मुनासिब मिले। तो ये मंडी से लेके दिया ना? हाँ जी। बिल्कुल ओरिजिनल चीज़ें मिली हैं और बिल्कुल साफ़ सुथरे हैं। ये देखो आप और ये चेक करो, तकरीबन ये 8 दांतों में खीरे हैं ना? हाँ, खीरे। तकरीबन है साल के हैं, इतना होगा ना? तकरीबन 2 मन वज़न है माशाल्लाह। एक का 1.5 मन होगा, बाकी जो है ना तकरीबन 2 मन के करीब है। तो आप भी आ सकते हो इंशाल्लाह, हमारे फार्म पे विज़िट करो। और यहाँ पे कितने जानवर होते हैं? माशाल्लाह काफ़ी जानवर, काफ़ी तादाद में बकरे बकरियाँ होते हैं। आप भी लेना चाहते हो मुंदरे छतरे, हर चीज़ मिलती है और मुनासिब कीमत में। इंशाल्लाह हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना है और मज़ीद वीडियो अच्छी बनाते रहेंगे। एड्रेस बताओ ना अपना पूरा। सील पसूर, ज़िला सियालकोट, डाकखाना खास किला कालर वाला। ये पूरा एड्रेस है। अगर उधर जाके मुंदरे माशाल्लाह देखना चाहते हो, सिर्फ ये अपने शौक़ के लिए और अपनी कुर्बानी के लिए ये 2 मुंदरे लिए हैं ये वाले। और ये आपका नाम क्या है? ज़हीर भाई ने 2 लिए हैं, ये अपने लिए लिया। और ये शौकिया तौर ये बेचोगे या पालोगे अपनी कुर्बानी के लिए? ये भी माशाल्लाह अपनी कुर्बानी के लिए लिए। शौक़ है, बाकी जितने दिन ये रखेंगे माशाल्लाह उतना सवाब भी मिलता रहेगा और शौक़ का शौक़ है माशाल्लाह वो भी पूरा होता रहेगा। इंशाल्लाह आप भी शौक़ कर सकते हो, आप भी आ सकते हो और ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो। मज़ीद इंशाल्लाह अच्छी वीडियो बनाते हैं। ये अभी इनको बिठाने जाएंगे गाड़ी पे।